Hello my dear student, welcome to Sanvi Mathematics classes. Today in this session we will discuss about the class 10th chapter number 3, that is what pairs of linear equations in two variables. Okay, in 9th class you have learned the linear equation in two variable. Here we are going to learn the pairs of what? Linear equations. So let's have a quick recap. What is a linear equation in two variable? Okay. Linear equation in two variable. Okay. Now, general form of this is nothing but what ax plus by plus c is equal to 0, or somewhere you will find that key ax plus by is equal to what c. Okay, the important thing is what both a and b cannot be what 0 together. Okay, c can be 0, but thus a and b both cannot be what 0 together. So this is called the linear equation in two variables. Now we are going to discuss about the pairs of linear equations. Okay, so the general form, if I take the one equation as what a1x plus b1y plus c1 is equal to what 0. This is the one of the equation. The other equation is what a2x plus b2y plus c2 is equal to what 0. So this particular together is called as what pair of linear equation. Okay, pairs of linear equations in two variables. Okay, so now we are going to learn the solutions of pair of equations and different method to find the solution. In this particular video, you will learn the algebraic method to solve the pair of what linear equations. Okay, now first of all, we'll check key when the system of equations or pair of what linear equations are what having solution, or when they are not having the solution. So simply when they have what solution, we call it as what they are what consistent. If they are not having solution, then we call it as what inconsistent. So here we learn the solutions of pairs of linear equations. Okay, so in this there are what different method, out of which we are going to discuss about the first. Okay, there are what graphical method and other is what algebraic method. Okay, in algebraic methods there are three different methods. The first is what the substitution method. Second is elimination method. And third is what cross multiplication method. Okay, so in this video we are going to talk about the algebraic methods. In next video we'll talk about the graphical methods. Okay, so how you're going to deal with the algebraic method. Okay, so we are talking about the first method, that is what the substitution method. Okay, I will explain it with the help of example so that you will understand in a better way. Suppose you have given a equation x minus y is equal to what y. Another equation I'm taking as what 2x plus 3y is equal to what 6. These are what
two equations. Let me, this is what equation number one and this is equation number two. Okay, the method is quite simple. Okay, so from any one of the equation, by either one or from what two, you get the value of what one variable in terms of what other variable. What I means, let me write it. Okay, if I talk about the first equation, if I say I want to find it with the first equation, I can find out the value of x from here. So the value of x will be what, 1 plus y. Let me give this as a what, my equation number 3. Okay, now using 3, using this third equation in second. Remember one thing, if you find out the value of what any one variable from first equation, then that value of x you are going to substitute in the second equation. If you're finding it from the second equation, then substitute in the first equation. Okay, this is very important in this method. So using third in three in second, you will get it as what, 2 into the value of x is nothing but what, 1 plus y plus 3 into y is equal to what, 6. Next, what will happen? It will be what, 2 plus 2 into y plus 3y is equal to what, 6. So the value of this 5y, it becomes what, 5y is equal to 6. This will transpose to that side, so it becomes what, 4. So y is equal to what, 4 by 5. Okay, so we got the value of what, y. Now what are you going to do here? Now what you will use, using y is equal to 4 by 5 in 3, you will get the value of what, x. So what will happen if you put this in the equation number 3? So it will be what, x is equal to 1 plus y. So y is nothing but what, 4 by 5. So this will come out to be what, 5 plus 4 divided by what, 5. So this comes out to be what, 9 by 5. Okay, this is the value of what, x. So from here we got the value of what, x, and as well as the value of what, y. So that's all with this method, that is called as what, substitution method. Hope so you have understood the substitution method. Now let's talk about the next method, which we call as what, the elimination method. Okay, now we are talking about the second algebraic method that is known as what, elimination method. Okay, first we'll learn all the methods, then we'll talk about the NCERT exercises. First you learn the methods, then we'll able to what, you will, while you're seeing the video, you will able to what, use your brain to solve those problems. Okay, so next is what, the elimination method. Now try to understand what this elimination method says and how it works. Okay, I'm taking the same example which I've taken for the substitution method. Okay, it was x minus y is equal to what, 1, and the second was 2x plus 3y is equal to what, 6. I'm having what, this two equation, or these are the pairs of what, linear equations in two variable. So how the elimination work, suppose I want to eliminate the variable x. Now if you want to eliminate the variable x, so what is your next target? That you will make the coefficient of both the variable as what, same. Here you are finding that the coefficient of x is what, 1. Here the coefficient of x is what, 2. So what you are going to do, you will make the coefficient of both x as what, same. So how it is possible, you will multiply the first equation by 2 and second equation nothing but by 1. Okay, simple. So let me write it. So this will become what, 2x minus 2y is equal to what, 2. Okay, let me give this as my equation number 3. This will remain as it is because we are multiplying it by what, 3. It is being multiplied by what, 1. Okay, so this will remain as it is. Now what is our next target? So what we'll do, we are eliminating the variable x. So now how it is possible,
will change the sign, means we are what, subtracting it. Okay, so this will what, cancel out. You will remain here as what, minus 5y is equal to, it will be what, minus 4. The value of y will be what, minus 4 by minus 5. So this will cancel out, so you will get as what, y is equal to what, 4 by 5. Okay, the same value which we get it with the help of the substitution method. Okay, now what we'll do next. Okay, now you can use this value in any one of the equation, either in one or either in what, two. Okay, so simply if I'm using this value, it in what, first equation, using this y is equal to what, 4 by 5 in which equation, I'm using it in the first equation. So first equation is what, x minus y, instead of what, y, we'll write what, 4 by 5 is equal to what, 1. Simplify it, x is equal to 1 plus 4 by 5. So what is the value of x from here, if we calculate? So this will be what, 5 plus 4 divided by what, 5. So x will comes out to be what, 9 by 5. The same value which we get in the previous methods. Okay, by previous method. Okay, this is what, how you're going to use the elimination method. Quite simple. Again, once again, giving the brief. Simply, whatever equation you are having, so if you want to eliminate the x, make the coefficient of x as what, same. Simple, by you can do it by what, whatever number you're finding, just whatever the coefficient of x in the first equation, you multiply the second equation by that number, and what is the coefficient of the x in the second equation, you multiply the what, first equation. Okay, this is a simple method to remember, but sometimes if you're finding there are what, something which is what, common, which is divisible by both, at that time we normally take what, the LCM of these two numbers and try to make the each coefficient as what, LCM. Okay, hope you are understood this methods. So let's move with the next methodology, that is what, the cross multiplication method. So let the given pair of what, linear equations are what, given as follows. Okay, so this is your equation number one and this is your equation number two. Okay, so how this cross multiplication method works, simply what you are going to do, write x over here, y over here, and 1 over here. Now you are finding the denominator of what, x. So how you are going to do, you simply hide the coefficient of or terms of what, which containing x, okay, and write remaining coefficients as it is. Okay, I'm writing the how you're going to write. Okay, so the coefficient of y in the first equation is what, b1, and the constant is what, c1. In the second equation it's a what, b2, and it is what, c2. Done. I hided the exam. Okay, now further, next what you're going to do, to write the what, denominator of this y, you will hide the terms of what, y. ये हाइड करना है आपको. नाउ व्हाट यू विल डू नेक्स्ट, ये हाइड कर लिया आपने, नेक्स्ट क्या करेंगे आप, यू विल राइट सी वन, सी टू यहाँ पे, यहाँ पे ए वन, और यहाँ पे क्या होगा, ए टू. मेक श्योर दैट कि आप साइक्लिक ऑर्डर में जाएं, पहले मतलब ये हाइड किया, पहले कौन सा आएगा, ये टर्म, उसके बाद में साइक्लिक ऑर्डर में यहाँ पे ए वन आ जाएगा, वैसे यहाँ पे सी टू, और फिर नेक्स्ट क्या आएगा आपका, ए टू आ जाएगा. ठीक है, नाउ वी आर लेफ्ट विद दी वॉट, कॉन्स्टेंट. ठीक है, ये यहाँ पे कॉन्स्टेंट, तो अब ये हाइड करना है और जो बाकी के कोफिशंट्स हैं वो वैसे लिखना है. तो यहाँ पे ये हाइड करते हैं तो क्या बचेगा, यहाँ पे, यहाँ पे ए वन, और यहाँ पे क्या बचेगा, बी वन, वैसे यहाँ पे ए टू, और यहाँ पे क्या बचेगा, बी टू. होप सो दिस इज वेरी क्लियर. ओके, नाउ व्हाट यू गोइंग टू डू नेक्स्ट, सो फर्स्ट दिस विल बी वॉट, मल्टीप्लाइड बाय वॉट, दिस. So I'm writing x will remain as it is. Now b1 is being multiplied by what, c2, in between sign is what, minus. Okay, then this b2, this b2 being multiplied with what, c1, b2 is multiplying by what, c1. In the same way we'll do for the y. So here first c1 will be multiplied by what, a2,
So I can write it as what? A2 C1 minus. Next is what? A1 into C2 is equal to 1 upon A1 into B2 minus A2 into B1. Okay? Simple. It's very simple. Once you remember this particular formula, it becomes what? The simple one. Initially, you might find that the out of three the algebraic method, this cross multiplication method is what? Difficult one. Okay? But the thing is what? Okay, this is the simplest method out of the three methods. Okay? When you work on this, you will able to find it what? Very simple. Okay? Let's work on the same example which I've given for the previous two methodologies. Okay? X minus y is equal to what? 1 and 2x plus 3y is equal to what? 6. Okay, my first target is what? To write it in the standard form. Standard form means what? Equal to kya rana chahiye? Sirf aapka 0 rana chahiye. Okay, so it will be what? X minus y minus 1 is equal to 0. Here it will be what? 2x plus 3y minus 6 is equal to 0. Okay, now we'll use the formula. This formula again I'm going to use. Okay, we'll try to do this. Okay, so I will write x as it is. What I said, hide the terms of x, hide the terms of what? X, and write the coefficients. So yahan pe y ka coefficient kya hai? It's what? Minus 1. Yahan pe constant kya hai? Minus 1. In the next equation, the coefficient of y is what? 3. यहाँ पे क्या है आपका माइनस सिक्स इज इक्वल टू वाई अपॉन पहले कांस्टेंट लिखेंगे माइनस वन यहाँ पे माइनस सिक्स और फिर एक्स का कोफिशेंट क्या है वन है और यहाँ पे क्या है दूसरी इक्वेशन में एक्स का कोफिशेंट टू ठीक है वन अपॉन अभी यहाँ पे क्या करेंगे जो कांस्टेंट है मैं उसको हाइड करेंगे और बाकी के कोफिशेंट्स लिखेंगे सो इट इज वन माइनस वन टू एंड थ्री एज आई सेड सिंपली यू विल मेन डायगोनल के एलिमेंट्स का मल्टीप्लिकेशन करना है माइनस वन इंटू सिक्स कितना हो जाएगा सिक्स माइनस थ्री इंटू माइनस वन ये कितना हो जाएगा आपका इट विल बी व्हाट माइनस थ्री सो इट दिस विल बिकम्स व्हाट प्लस ठीक है इज इक्वल टू यहाँ पे कितना होगा अभी ये वाई अपॉन माइनस वन इंटू टू इज व्हाट माइनस टू माइनस ऑफ माइनस सिक्स इंटू वन तो ये माइनस सिक्स होगा तो इट बिकम्स व्हाट प्लस सिक्स इज इक्वल टू वन अपॉन वन इंटू थ्री 3 minus 2 into minus 1 is what? Minus 2. So this becomes what? Plus 2. So simply you will get it as what? X upon 9 is equal to Y upon 4 is equal to 1 upon 5. Now this is very important. Now how you are going to work further. Now first I will consider this 2. Okay. So if I consider this, it will be what? X upon 9 is equal to what? 1 upon 5. So simplify it. So x remain here only. 9 transpose to that side. So it will be in the numerator. Here it is in denominator. So yahan pe kahan ho jayega? Denominator mein jayega. So ye ho jayega 9 by 5. Okay? Which is the value which we get in the previous methods also. Now what we are going to consider? We consider now this 2 to get the value of what? Y. So this will be what? Y upon 4 is equal to 1 by 5. So this will becomes y is equal to 4 upon 5. This is what the value we got in the previous method also. So this is what the three different algebraic methods, how they works. Okay, very simple. If you are not understood, please repeat the video and see it again. And please, if you have understood my methods and my explanation, please share it, like it, and please subscribe my channel Sanvi Mathematics Classes. Hope so you have understood the all the three different algebraic methods. So let's start with the exercise 3.3, in which the question says you need to solve the pair of what linear equations by substitution method. Okay, the first question is what? X plus y is equal to 14 and x minus y is equal to what? 4. So how you are going to do? Let me write, this is my equation number 1 and this is what? Equation number 2. As I told in the methodology, what are you going to do? From any one of the equation, you will get the value of what? One variable. I am using it from the first equation. So from first, can I write x will be equal to 14 minus y?
Right, this is what equation number 3. Okay, so using 3 in second, what you will get? Instead of x, you will write it as what? 14 minus y minus y is equal to what? 4. Okay, so when you simplify, 14 will remain as it is. Minus y is equal to what? 4. Bracket open kar diya. So this will be what? 14 minus 2y is equal to what? 4. So if I take this 14 to other side, it becomes what? Minus. So it will be 4 minus 14. So this will be what? Minus 10. Aur yahan pe kya hoga? 2y. So y ki value kitni ho jayegi? Minus 10 by minus 2. Minus minus cancel ho jayega. और यहां से कट करेंगे तो कितना आएगा 5. सो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी 5. ओके okay? y की वैल्यू 5 आएगी. सो व्हाट यू आर डूइंग टू गोइंग टू डू नेक्स्ट, ये जो वैल्यू y की आई है वो हम किस में सब्स्टिट्यूट करते हैं? थर्ड इक्वेशन में. ठीक है, सो यूजिंग y इज इक्वल टू 3, y इज इक्वल टू 5, सॉरी, इन 3 यू गेट x इज इक्वल टू व्हाट? 14 minus 5. 14 minus 5 is what? 9. So the value of x is what? 9. Okay, so hence what is the solution for this given pair? Hence we say ki x ki value kitni hai? 9 hai. Aur y ki value kitni hai? 5 hai. Okay, hope you have understood this. Okay, let's go for the next question and try to solve it with the substitution method. Second question says s minus t is equal to 3, and the second equation is what? S by 3 plus t by 2 is equal to 6. Let me write, this is my equation number 1 and this is equation number 2. Okay, so simple methodology, from either from first equation or from second equation, get the value of what? One variable. Okay, it's up to you. You can take it from either from the first equation or from the second equation. Okay, let me do it from first. If I take what s is equal to, so this will becomes what? T plus 3. ठीक है, t यहाँ से कहाँ जाएगा? इधर जाएगा तो plus में जाएगा. So ये मेरी होगी third equation. अब ये value हम कहाँ रखेंगे? हम second equation में. ठीक है, तो इसको put करेंगे, put s s और value of s in सेकेंड. सो दिस विल बी, एस की जगह पे क्या हो जाएगा आपका? ये हो जाएगा टी प्लस 3 डिवाइडेड बाय क्या यहाँ पे? 3 प्लस टी बाय 2 इज इक्वल टू व्हाट? 6. ओके, सिंप्लीफाई करते हैं इसको तो क्या हो जाएगा? व्हाट यू कैन डू? ओके, बेटर टू सिंप्लीफाई, व्हाट यू कैन डू? 3 यहाँ पर है, 2 यहाँ पे, तो इनका दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा? 6. So multiply the whole equation by 6. So ye hoga yahan pe, it will be what? 2 into t plus 3. Aur yahan pe kya ho jayega aapka? 3 into t is equal to, yahan pe iska LCM kitna hai? Yahan pe 6 hai. Okay, aur yahan pe phir kya ho jayega? Ye 6. So iska implication kya hoga yahan pe? It's a 2t plus 6 plus 3t is equal to what? Ye 6 yahan se multiply hoga to kitna hoga? 36. So what this implies, यहाँ से 5t is equal to क्या होगा? 6 कर जाएगी क्या? माइनस होगा, तो यहाँ पे कितना होगा? 30. So this implies t will be equal to what? 6. t की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे? 6 आ जाएगी. ओके, t की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पे? 6. ओके, अब ये वैल्यू हम कहाँ रखेंगे? Now we'll use this value where using t is equal to 6 in which equation? In which equation you are going to put? In 3. So you will get s is equal to 6 plus 3. Kitna ho jayega ye? 9 ho jayega. This is the value of what? S. Theek hai? So this is what? The question number 2. Okay. I leave the question number 3 for you as a homework. So now moving for the question number 4. Question 4 is what? It's a 0.2x plus 0.3y is equal to 1.3.
3 your 0.4x plus 0.5y is equal to 2.3. Let me take this is my equation number 1 and this is my equation number 2. Okay, now there are two different methods by which you can solve this particular, means by substitution method. In that same method you can take this particular question as what, in two different ways. Okay, the first way is what, simply get the value of what x from any one of the variable, or first you try to remove this decimal from each particular term. Okay, so it's very simple to remove the decimal from both equation. Why? Because the number of decimal places in both are what, 1. So simply if you multiply by 10, then this decimal can be what, removed easily. Even though if you are not want to remove this, okay, not an issue, you can go with the same methodology. From first equation, what I can find, I can find the value of what, x. Okay, so it's a 0.2x is equal to 1.3 minus kitna hoga ye, 0.3y. So x ki value yahan se kitni hogi, 1.3 minus 0.3y divided by kitna hoga, 0.2. let me write this is my equation number 3. Okay, using this value of x in which equation, in equation number 2, what you will get? So it's a 0.4 into x, so the value of x will be what, 1.3 minus 0.3y divided by 0.2 plus 0.5y is equal to 2.3. okay, so this will be what, 0.4 divided by what, 0.2, 1.3 minus 0.3y. okay, I can write in this way. Any doubt till here? Okay, chalo ye decimal place same place pe cancel ho jayenge. 2 2 jaa kitna hota hai, 4 hota hai. So bahar kitna bachega, sirf 2. 1.3 minus 0.3y plus 0.5y is equal to 2.3. multiply karenge, ye kitna hoga, 13 2 jaa kitna hota, 26. So 2.6 decimal ek place pe, this will be what, 0.6 y plus 0.5 y is equal to 2.3. ओके, आगे करते हैं इसको. तो यहाँ पे ये टर्म नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, तो इसका सिंप्लीफिकेशन क्या आएगा, इट विल बी वॉट, माइनस 0.0.1 y. ओके, नाउ दिस 2.6 व्हेन आई ट्रांसपोज टू अदर साइड, सो इट बिकम्स वॉट, माइनस. सो 2.3 माइनस 2.6, सिंप्लीफाइड है, यहाँ पे कितना आ जाएगा, 6 में से 3 गया तो कितना बचेगा आपका, इट विल बी वॉट, 3, और ये डेसिमल वैसे ही, और 2 में से 2 गया, 0, तो इट विल बी वॉट, माइनस 0.3, और यहाँ पे क्या है, माइनस 0.1 y. सो वैल्यू ऑफ y विल बी वॉट, माइनस 0.3 डिवाइडेड बाय माइनस 0.1, ये कैंसिल होगा, पॉइंट पॉइंट कैंसिल होगा. सो y इज इक्वल टू व्यू, y इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा. ओके, अब क्या करेंगे हम, ये y की वैल्यू कहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे, जो हमारी इक्वेशन नंबर 3 है. ओके, सो 3 बिकम्स, जो थर्ड इक्वेशन है वो क्या बन जाएगी आपकी, इट विल बी x इज इक्वल टू 1.3 माइनस 0.3 इनटू कितना होगा ये, 3 डिवाइडेड बाय, यहाँ पे भी क्या है आपका, 0.2 है. सो दिस विल बी व्हाट, 1.3 माइनस, ये मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा, 3 इंटू 3 इज व्हाट, 9, सो इट विल बी 0.9 डिवाइडेड बाय व्हाट, 0.2. अभी सब्ट्रैक्ट करेंगे, 1.3 माइनस 0.9 कितना हो जाएगा यहाँ पे, सिंपली यू कंसिडर एज वॉट, 13 माइनस 9, 13 माइनस 9 कितना हो जाएगा यहाँ पे, इट विल बी वॉट, 4, तो इट विल बी वॉट, 0.4. ठीक है, और डिवाइडेड बाय क्या यहाँ पे, 0.2. सो इधर से सिंप्लीफाई करेंगे, डेसिमल हट जाएगा, सो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, ये कट होगा यहाँ से, कितना हो जाएगा ये, 2. ओके, सो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, 2 आ गई. सो फाइनली व्हाट आई कंसीडर हियर, कि आपकी एक्स की वैल्यू 2 है और वाई की वैल्यू कितनी है, 3. होप सो यू हैव अंडरस्टूड दिस. ओके, लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 5. क्वेश्चन नंबर 5 इज रूट 2 एक्स प्लस रूट 3 वाई इज इक्वल टू 0 एंड द अदर इक्वेशन इज रूट 3 एक्स माइनस रूट 8 वाई is equal to what, 0. This is my first equation, this is my second equation.
आई एम डूइंग इट विद द सब्स्टिट्यूशन मेथड. तो क्या करने हैं, पहले हम किसी भी एक इक्वेशन से हम एक वेरिएबल की वैल्यू निकालेंगे. सो आई कंसिडर दी फर्स्ट फ्रॉम दी फर्स्ट इक्वेशन. सो यहाँ पे रूट टू एक्स को कैसे ले सकता हूँ, आई कैन राइट वॉट माइनस रूट थ्री वाई. ओके, सो एक्स की वैल्यू जो आएगी वो आएगी माइनस रूट थ्री अपॉन रूट टू और इंटू क्या आएगा, वाई. या तो आप यहीं पे रैशनलाइज कर सकते हैं या फिर बाद में पे कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है, सिंपल है एकदम. चले ठीक है. सो यूजिंग दिस, यूजिंग इट इन सेकेंड, क्योंकि मैंने फोर्थ से निकाला है तो हम किस में यूज़ करेंगे, सेकेंड में यूज़ करेंगे. ठीक है. सो ये क्या होगा आपका रूट थ्री, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस रूट थ्री बाय रूट टू वाई और माइनस रूट एट वाई इज इक्वल टू वॉट, जीरो. सो रूट थ्री इंटू रूट थ्री कितना होता है आपका, थ्री, नेगेटिव साइन है तो ये यहाँ पे रहेगा, अपॉन क्या होगा यहाँ पे रूट टू वाई माइनस रूट एट वाई इज इक्वल टू जीरो. ओके, नाउ लेट मी रैशनलाइज इट. तो दिस विल बी वॉट, थ्री अपॉन टू और इंटू क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा आफ्टर रैशनलाइजिंग. ठीक है, सिंपली यहाँ पे रैशनलाइज करेंगे तो क्या करना पड़ेगा आपको, रूट टू से मल्टीप्लाई और रूट टू से डिवाइड. सो दिस विल बी वॉट, माइनस थ्री रूट टू डिवाइडेड बाई वॉट, टू, क्योंकि रूट टू इंटू रूट टू कितना हो जाएगा, माइनस. अब ये एट है, एट को मैं कैसे ले सकता हूँ, यहाँ पे एट के फैक्टर्स देखें तो टू फोर जो एट होता है, फिर टू टू जो और यहाँ पे, ठीक है. सो रूट एट मीन्स क्या आ जाएगा आपका, टू रूट टू आ जाएगा. ओके, सो आई कैन राइट दिस इज वॉट, टू रूट टू वाई इज इक्वल टू वॉट, जीरो. सो माइनस माइनस बिकम वॉट, प्लस. तो दिस विल बी वॉट, माइनस थ्री बाय टू रूट टू माइनस टू रूट टू और वाई में बाहर रखता हूँ, जीरो बाई जीरो. सो वट एवर इसका कुछ भी आ जाए उससे कोई फर्क पड़ने वाला ही नहीं है, क्योंकि वाई के साथ कुछ भी कोफिशेंट होगा तो भी इसमें से यहाँ से वाई की वैल्यू क्या आएगी आपकी, जीरो आ जाएगी. ठीक है, उससे कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं, ये कोई भी नंबर है, कोई भी नॉन जीरो नंबर है मल्टीप्लाइड विद वाई है, तो ये जीरो नहीं हो सकता, तो वाई की वैल्यू ही क्या होगी आपकी, जीरो होगी. अब ये वैल्यू हम किस में रखेंगे, थर्ड में. ठीक है, सो थ्री बिकम्स, थ्री में क्या हो जाएगा अभी, एक्स इज इक्वल टू माइनस रूट थ्री अपॉन रूट टू और ये क्या है, जीरो. सो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, ये जीरो. सो एक्स की वैल्यू भी क्या आ गई, जीरो आ गई. ठीक है, हेंस व्हाट दिस इम्प्लाइज कि आपका एक्स भी क्या है, जीरो है और वाई भी क्या है, यहाँ पे जीरो है. ओके, दस व्हाट अबाउट द क्वेश्चन नंबर फाइव. चल अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में. सिक्स में ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन है और ये आपकी क्या है, सेकेंड इक्वेशन. अच्छा ये बात है, इसमें बहुत सारे वीडियोस आपको ऐसे भी मिल जाएंगे जहाँ पे पहले इनको सिंप्लीफाइड किया है और फिर सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज़ किया है, बट अकॉर्डिंग टू मी व्हाट आई फील कि आप पहले जो जो आपका फॉर्म दिया है वहीं से डायरेक्टली सब्स्टिट्यूशन मेथड अप्लाई करते हैं तो आपका वो एक्सपेक्टेड है कि आपने सब्स्टिट्यूशन मेथड एक्चुअल में यूज़ किया है. सिंप्लीफाइड भी करके यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, उसका आंसर भी क्या आएगा आपका, सेम ही आएगा. चल मैं जो स्टैंडर्ड फॉर्म है वही करने वाला हूँ, मैं फर्स्ट इक्वेशन से निकालता हूँ. ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, थ्री एक्स अपॉन टू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस टू और ये इधर से माइनस है तो उधर जाएगा तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा फाइव वाई बाय क्या होगा, थ्री हो जाएगा. ठीक है, चलिए बात करते हैं. सो दिस विल बी वॉट, अगर मैं इसका फ्रैक्शन एलसीएम लूँ सो कितना होगा, ये आपका थ्री हो जाएगा. सो दिस विल बिकम वॉट, माइनस सिक्स प्लस फाइव वाई और यहाँ पे क्या है आपका, थ्री एक्स अपॉन क्या है, टू. तो इसको और सिंप्लीफाइड करें तो एक्स की वैल्यू एक्चुअल में क्या आ जाएगी, ये थ्री न्यूमरेटर में तो अब डिनोमिनेटर में आ जाएगा, मीन्स दिस विल बी वॉट, माइनस सिक्स प्लस फाइव वाई अपॉन थ्री, दिस विल बी वॉट, टू बाई थ्री, उल्टा हो जाएगा. सो लिख देता हूँ मैं इसको. सो दिस विल बी वॉट, टू इंटू सिक्स इज वॉट, ट्वेल्व, सो नेगेटिव साइन इज माइनस ट्वेल्व, प्लस कितना होगा, टेन वाई अपॉन थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा. दिस इज द वैल्यू ऑफ वॉट, एक्स. ये हमारी आ गई आपकी कौन सी इक्वेशन आ गई, ये थर्ड इक्वेशन. अभी थर्ड इक्वेशन, ये वैल्यू किस में पुट करनी होती है आपको, सेकेंड इक्वेशन. ठीक है, किस में पुट करनी होती है, सेकेंड में. सो यूजिंग इट इन सेकेंड, तो सेकेंड इक्वेशन में जहाँ भी एक्स है उसकी जगह पे क्या लिखेंगे आप, ये वैल्यू लिखेंगे. सो एक्स की जगह पे क्या आएगा आपका, माइनस ट्वेल्व प्लस टेन वाई अपॉन क्या है यहाँ पे, नाइन और ये क्या था, अपॉन थ्री है, मैं ऐसे लिख सकता हूँ, वन बाई थ्री प्लस वाई बाय क्या होगा, टू इज इक्वल टू थर्टीन बाय सिक्स हो जाएगा. सिंप्लीफाई करते हैं इसको. सो ये क्या हो जाएगा, अभी मैं वाई के टर्म सेपरेट कर लूँ क्या यहाँ पे, तो
9 इंटू 3 कितना होगा 27, सो 10 वाली वॉट माइनस 12, 3 इंटू 9 कितना हो जाएगा यहाँ पे 27, फिर क्या होगा प्लस, यहाँ पे क्या हो जाएगा ये 10y अपॉन क्या होगा 27 प्लस y बाय 2 इज इक्वल टू 13/6। ओके सो यहाँ से कट कर सकते हैं हम, 3 4 जो 12 होता है और 3 9 जो कितना होता है 27, ये -4/9 उधर ट्रांसपोज कर देंगे तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 13/6 माइनस क्या हो, यहाँ पे माइनस था तो उधर आके क्या होगा प्लस होगा, ये हो जाएगा 4/9। ओके और यहाँ पे क्या है आपका, देखिए यहाँ पे 27, यहाँ पे 27 और यहाँ पे कितना है 2 है, इनका अगर मैं एलसीएम लेता हूँ तो कितना होगा 27 और ये कितना हो जाएगा आपका 54, 54 एलसीएम हो जाएगा, 27 इंटू 2 कितना होता है 54, सो यहाँ पे कितना हो जाएगा 20y प्लस यहाँ से क्या आएगा 27y। ठीक है सिंप्लीफाइड करिए, 27 और ये यहाँ पे तो ये होगा आपका 47y अपॉन 54 इज इक्वल टू, अभी देखिए यहाँ पे क्या है 9 है और यहाँ पे कितना है आपका 6 है, 9 और 6 का एलसीएम अगर देखेंगे तो कितना आएगा आपका, व्हाट इज एलसीएम ऑफ व्हाट 9 एंड 6, चलो करके देख लीजिए, यहाँ पे कितने से 3 से डिवाइड करता हूँ, 3 2 जा और 3 3 जा, फिर उसके बाद 2 से कटेगा, उसके बाद ये 3 वैसे ही रहेगा और फिर क्या होगा यहाँ पे 3 से कटेगा तो कितना हो जाएगा ये 3 3 जो कितना होता है 9, 9 2 जो कितना होता है 18, सो यहाँ पे आएगा एलसीएम कितना आएगा आपका 18 आ जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर 13 इंटू 6 से डिवाइड करेंगे कितना आएगा 3, तो 3 इंटू 13 कितना हो जाएगा 39 प्लस 9 से डिवाइड करेंगे 2 और यहाँ पे कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा। ओके यहाँ पे 18 के डबल में यहाँ पे कट कर सकता हूँ मैं, कितना हो जाएगा 3, सो ये आ रहा है आपका 47y अपॉन 3 इज इक्वल टू, ये एडिशन करिए कितना आ जाएगा, यहाँ पे एडिशन करेंगे तो ये आ गया 7 और यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका, ठीक है अगेन ये 47 ये 47 कैंसिल हो जाएगा, सो वाई अपॉन 3 इज इक्वल टू क्या है 1, सो दिस इम्प्लाइज वाई इज इक्वल टू कितना हो गया आपका 3 हो गया। ओके वाई इज इक्वल टू 3 हो गया, अब ये वैल्यू हमें किस में रखनी है, वी नीड टू पुट दिस वैल्यू इन द इक्वेशन नंबर 3, चलिए मैं यहीं पे लिख देता हूँ सिंपल यहीं पे, ठीक है सो ये सो यहाँ से इस इक्वेशन से यहाँ पे क्या हो जाएगा, यूजिंग वाई इज इक्वल टू 3 इन किस में थर्ड इक्वेशन, ओके इन इक्वेशन 3, सो एक्स विल बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ से एक्स की वैल्यू हो जाएगी -12 प्लस 10 इंटू यहाँ पे क्या होगा 3 डिवाइडेड बाय क्या होगा 9, सो दिस इज -12 प्लस यहाँ पे कितना होगा 30/9, सो माइनस करेंगे यहाँ पे कितना बचेगा 8 और यहाँ से 1 डिवाइडेड बाय क्या होगा 9, सो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी 2, एक्स की वैल्यू हो जाएगी आपकी 2, होप सो यू हैव अंडरस्टूड दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन ऑल्सो। ओके सो कैन आई कंक्लूड, ओके दैट एक्स इज इक्वल टू 2 एंड वाई इज इक्वल टू व्हाट 3, दीज आर द सॉल्यूशन फॉर दिस इक्वेशन। ओके नाउ लेट्स मूव टू द क्वेश्चन नंबर 2 ऑफ द सेम एक्सरसाइज, व्हाट दिस सेज कि यू हैव गिवन व्हाट 2 इक्वेशंस, ये एक इक्वेशन दी है और यू हैव गिवन दी अदर इक्वेशन एंड यू हैव टू सॉल्व देम एंड देन यू नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एम फॉर व्हिच वाई इज इक्वल टू व्हाट एम एक्स प्लस 3। ओके तो फिर से पहले इक्वेशन लिख लेते हैं, यहाँ पे 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 11, लेट मी राइट दिस इज माई इक्वेशन नंबर 1 और दूसरी इक्वेशन क्या है 2x माइनस 4y इज इक्वल टू व्हाट -24, ये हो गया आपकी सेकेंड इक्वेशन। ठीक है वैसे यहाँ पे जो मेथड चाहे आप वो यूज़ कर सकते हैं, मैं पर्टिकुलरली इस एक्सरसाइज में सब्स्टिट्यूशन मेथड से ही डील कर रहे हैं, सो आई एम डूइंग इट विद द हेल्प ऑफ व्हाट सब्स्टिट्यूशन मेथड, बट इट इज़ नॉट एन हार्ड एंड फास्ट रूल इन योर एग्जामिनेशन, वट एवर मैथड यू विल फाइंड ईजी यू कैन गो विद इट, ठीक है अनलेस अनटिल इट इज़ नॉट मेंशन स्पेसिफिकली, अगर वहाँ पे मेंशन किया है कि आपको सब्स्टिट्यूशन से करना है तो यू हैव टू मूव व्हाट विद द सब्स्टिट्यूशन, देयर इज नो चॉइस फिर, उस पर कोई चॉइस नहीं होगी। चलिए अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे हम, तो मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड से ही कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं पहले इक्वेशन से अगर 2x की वैल्यू निकालूँ तो 10 वाली व्हाट 11 माइनस 3y, ओके सो अगर x की वैल्यू निकालेंगे यहाँ से सो इट विल व्हाट 11 माइनस 3y
डिवाइडेड बाई क्या होगा टू, इसको मैं इक्वेशन कंसिडर करूंगा थ्री. ओके सो यूजिंग इट एन विच इक्वेशन इन इक्वेशन नंबर टू, क्योंकि हमने फर्स्ट इक्वेशन से फाइंड किया है तो हम सेकेंड में यूज़ करेंगे. ठीक है चलिए सेकेंड में यूज़ करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा टू इंटू एक्स की वैल्यू जो है वो इलेवन माइनस क्या है थ्री वाई अपॉन यहाँ पे क्या होगा टू माइनस फोर वाई इज इक्वल टू वॉट माइनस ट्वेंटी फोर. ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से क्या बचेगा सिर्फ इलेवन माइनस थ्री वाई माइनस फोर वाई इज इक्वल टू वॉट माइनस ट्वेंटी फोर. ओके चलिए बात करते हैं फिर आगे नेक्स्ट. ये हो जाएगा इलेवन माइनस यहाँ पे क्या होगा सेवन वाई इज इक्वल टू वॉट माइनस ट्वेंटी फोर. सो माइनस सेवन वाई एज इट इज, ये इलेवन आके इधर क्या होगा माइनस होगा. सो माइनस ट्वेंटी फोर माइनस इलेवन ये कितना हो जाएगा फोर, यहाँ पे हो जाएगा इट विल बी वॉट थर्टी फाइव. सो माइनस थर्टी फाइव और ये क्या होगा सेवन वाई. सो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस थर्टी फाइव बाय माइनस सेवन, ये माइनस माइनस कैंसिल कितना होगा यहाँ पे फाइव. सो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी फाइव. ठीक है ये वाई की वैल्यू आ गई. अब ये वैल्यू हम किस में पुट करेंगे हमारी थर्ड इक्वेशन में. थर्ड इक्वेशन कहाँ है ऊपर आपको दिखाई देगी. सो यूजिंग एट एन थ्री, सो यहाँ से हमें क्या मिलेगा एक्स इज इक्वल टू इलेवन माइनस थ्री इंटू वाई की वैल्यू क्या होगी फाइव डिवाइडेड बाय वॉट टू. सिंप्लीफाई करिए इसको. सो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी ये इलेवन एज इट इज माइनस ये कितना होगा यहाँ पे फिफ्टीन डिवाइडेड बाय वॉट टू. दिस एम्प्लाइज एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी इट इज़ वॉट माइनस फोर डिवाइडेड बाई टू. सो एक्स विल बी इक्वल टू माइनस टू. ठीक है ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे क्योंकि एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस टू. सो सिंपली वट दिस एम्प्लाइज कि आपकी एक्स की वैल्यू जो है वो है आपके माइनस टू और वाई की जो वैल्यू है वो है फाइव. ओके अब ये वैल्यू से हमें क्या करना था वी नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ वॉट एम. ठीक है ये इक्वेशन जिसमें क्या होना चाहिए सेटिस्फाई होना चाहिए दस इक्वेशन. ठीक है ओके सो वो कैसे कर सकते हैं हम, कैन आई डू ओवर हियर. देखिए यहाँ पे कैसे कर सकते हैं वाई की वैल्यू कितनी आई आपकी फाइव एम एज इट इज, एक्स की वैल्यू कितनी आई आपकी माइनस टू और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका थ्री. सो ये फाइव ऐसे ही ये थ्री इधर आएगा तो क्या होगा माइनस थ्री और ये है माइनस टू एम. यहाँ पे आएगा टू इज इक्वल टू क्या होगा माइनस टू एम. सो टू डिवाइडेड बाई माइनस टू इज इक्वल टू वॉट एम, ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ से सिर्फ क्या बचेगा माइनस वन. सो एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस वन हो जाएगी. होप सो यू हैव अंडरस्टूड दिस क्वेश्चन. ओके नाउ लेट्स मूव टू द क्वेश्चन नंबर थ्री. Okay, so word problem in the question number 3, it is saying that the from the pair of what linear equation for the following problems, find their solution by substitution method. In that case, the first question is saying the difference between the two number is what 26 and one number is what 3 times the other. Okay, two important condition hai, pehle dekhiye yahan pe kya difference kya chahiye, difference kitna chahiye yahan pe 26. Uske baad mein kya hai ki one number is what 3 times of the other. Okay. क्वाइट सिंपल है, बस आपको इक्वेशन फॉर्म करने हैं. सो लेट टू नंबर्स बी एक्स एंड वाई. दो जो नंबर्स हैं वो क्या हैं आपके एक्स और वाई हैं. मान लीजिए कि एक्स जो है वो वाई से यहाँ पे क्या है ग्रेटर है. ठीक है सो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन पहली कंडीशन के अकॉर्डिंगली क्या होना चाहिए डिफरेंस बिटवीन टू. मतलब क्या है अगर मैं बड़े नंबर में से छोटे को माइनस करता हूँ तो ये कितना आएगा आपका 26 आना चाहिए. ठीक है हो सकता है उल्टा भी हो कि y माइनस x आपका क्या है 26, यहाँ पे हम बोल नहीं सकते. ठीक है सो या तो ये पॉसिबिलिटी होगी या फिर क्या हो सकता है इट माइट बी वॉट y माइनस x इज इक्वल टू वॉट, ये भी हो सकता है कि y माइनस x क्या होगा आपका 26 हो. ठीक है या तो ये पॉसिबिलिटी है या फिर ये. ठीक है मान लीजिए कि पहले मैं ये कंसिडर करता हूँ. ठीक है दिस इज द केस. अब अकॉर्डिंग टू द सेकेंड कंडीशन, सेकेंड कंडीशन में क्या बोला हुआ कि जो भी एक नंबर वन नंबर इज व्हाट थ्री टाइम्स द अदर, एक जो नंबर है वो दूसरे का क्या है तीन गुना है. तो ऑब्वियसली जो बड़ा नंबर होगा वो छोटे का थ्री टाइम्स होगा. तो मतलब एक्स हमने बड़ा अज्यूम किया है तो एक्स इज नथिंग बट व्हाट थ्री टाइम्स ऑफ व्हाट वन. ये मेरी क्या होगी सेकेंड इक्वेशन. ठीक है
अभी ये सिंपल है, सेकंड में यहाँ पे क्या, सेकंड में ऑलरेडी एक्स इन टर्म्स ऑफ वाई है, तो मुझे यहाँ से इजी पड़ेगा, तो ये मैं क्या करूँगा, यूजिंग सेकंड इन फर्स्ट, मैं सिर्फ फर्स्ट में यूज़ करूँगा, सो ये हो जाएगा 3y-y इज इक्वल टू क्या होगा 26, तो यहाँ पे हो जाएगा 4y इज इक्वल टू क्या होगा 26, सो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी 26/4, सो वाई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, वाई इज इक्वल टू यहाँ से, सो वाई इज इक्वल टू वॉट 6, सो वाई की वैल्यू जो होगी वो यहाँ पे कितनी हो जाएगी 6 हो जाएगी। होप सो यू आर वेरी क्लियर टिल हियर। ओके नेक्स्ट क्या करेंगे फिर हम, अभी तो ये तो सिर्फ वाई की वैल्यू में लिए, अभी हम किसकी वैल्यू फाइंड करेंगे, हम एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे। ठीक है, तो यूजिंग ओके दस एन सेकेंड, सो सेकेंड इक्वेशन क्या है आपकी यहाँ पे, एक्स इज इक्वल टू 3y, सो वाई की वैल्यू पुट करेंगे तो हमें एक्स वैल्यू मिल जाएगी, 3 इंटू क्या होगा यहाँ पे 6, कितना हो जाएगा 18, सो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपकी 18 आ गई। ठीक है, दैट्स ऑल विद दिस क्वेश्चन। तो इसका मतलब क्या है, ये हमारे जो दो नंबर्स थे, देयर फोर टू नंबर्स आर 18 एंड 6। ओके फाइन, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के उसके। ठीक है, अब ये क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोला हुआ है कि लार्जर ऑफ टू सप्लीमेंट्री एंगल्स एक्सीड दी स्मॉलर बाय व्हाट 18 डिग्री, कितना है 18 डिग्री से बढ़ता है, यू आर नीड टू फाइंड देम। ठीक है, तो मान लीजिए लेट टू सप्लीमेंट्री एंगल्स, जो दो सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं उनको अज्यूम करते हैं हम, लेट टू सप्लीमेंट्री एंगल्स बी, एंगल्स बी एक्स डिग्री एंड वाई डिग्री, मतलब या एक्स और वाई मान लीजिए सिंपल। ठीक है, एक्स और वाई, तो पहले तो ध्यान रहे कि ये कौन से एंगल्स हैं आपके, सप्लीमेंट्री हैं, तो बाय डेफिनेशन, ठीक है, बाय डेफिनेशन ऑफ सप्लीमेंट्री एंगल्स इन दोनों का सम क्या होना चाहिए, एक्स प्लस वाई मस्ट बी इक्वल टू वॉट 180, ये आपकी एक इक्वेशन आ गई डायरेक्टली बाय द कंसेप्ट ऑफ वॉट, सप्लीमेंट्री एंगल्स। ठीक है, अब बाय कंडीशन, ठीक है, और बाय क्वेश्चन आपको यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि द लार्जर ऑफ द टू, लार्जर ऑफ टू सप्लीमेंट्री एंगल एक्सीड द स्मॉलर बाय व्हाट 18, तो यहाँ पे कौन सा बड़ा है कौन सा हमें पता नहीं है, मैं अज्यूम कर लेता हूँ कि एक्स जो है वो वाई से क्या है यहाँ पे बड़ा है, तो क्या बोल रहा है, लार्जर ऑफ द टू सप्लीमेंट्री एंगल एक्सीड द स्मॉलर बाय व्हाट 18, मतलब छोटे वाले एंगल से जो बड़ा वाला एंगल है वो कितना बड़ा है 18, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ मतलब यहाँ पे जो एक्स है वो कब इक्वल होगा छोटे के, जब उसमें मैं कितना ऐड कर दूंगा 18, 18 ऐड कर दूंगा, तो या फिर एक्स में से 18 माइनस करेंगे तो इसका आएगा आपका स्मॉल एंगल आ जाएगा। ठीक है, सो ये होगी आपकी दूसरी इक्वेशन। यहाँ पे ऑलरेडी आपका एक वेरिएबल के वैल्यू इन टर्म्स ऑफ सेकंड दी है, तो मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली यहीं से मैं एक्स की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगा किसमें, फर्स्ट में, सो यूजिंग सेकेंड इन फर्स्ट, तो जहाँ पे एक्स है उसकी जगह पे क्या आ जाएगा, वाई प्लस 18 प्लस वाई इज इक्वल टू 180, सो यहाँ पे हो जाएगा ये 2y प्लस 18 इज इक्वल टू व्हाट 180 डिग्री। ओके, यहाँ से मैं 2 से डायरेक्ट भी डिवाइड कर सकता हूँ, नहीं या फिर आप सिंपल ट्रांसपोज करिए, सो ये 180 माइनस क्या होगा 18 डिग्री, सो यहाँ पे 2, यहाँ पे 7, 7 में से 1 गया तो कितना बचेगा 6, और यहाँ पे 1, तो ये आपका 2y, सो y की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे 2 8 16 2 बन जाए, तो y की वैल्यू कितनी आ रही है आपकी 81, तो y जो है हमारा 81 डिग्री हो गया। अब ये मैं कहाँ पे यूज़ करूँगा, इसमें यहाँ पे, ठीक है, यहीं पे मैं लिख लेता हूँ, सो यूजिंग y इज इक्वल टू वॉट 81 डिग्री 2 बिकम्स, ओके सो यहाँ पे x इज इक्वल टू वाई की जगह पे आएगा 81 प्लस कितना आएगा 18, सो ये 9 हो जाएगा और ये 9, सो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी 91 डिग्री। ओके, सो व्हाट आई से, दिस एम्प्लाइज टू सप्लीमेंट्री एंगल्स आर, वन इज व्हाट 99 एंड अदर इज व्हाट 81। ओके, होप सो इट्स वेरी क्लियर टू एवरीवन। ओके चलो लेट्स मूव फॉर द क्वेश्चन नंबर थ्री। इन द क्वेश्चन नंबर थ्री व्हाट इज गिवन टू यू, ओके द
कोच ऑफ ए क्रिकेट टीम बाय सेवन बैट्स, इम्पॉर्टेंट इज वॉट द सेवन बैट्स एंड एंड सेवन बैट्स एंड सिक्स बॉल्स फॉर रुपीज 3,800 एंड लेटो सी बाइज थ्री बैट्स एंड फाइव बॉल फॉर रुपीज 1,750। सो फाइंड द कॉस्ट ऑफ वॉट ईच बैट एंड ईच बॉल। ठीक है, कैसे करना है इस क्वेश्चन को, जो हमें पता नहीं है वो हम अज्यूम कर लेते हैं। लेट कॉस्ट ऑफ ईच बैट, ईच बैट कॉस्ट जो है वो मान लेते हैं रुपीज सिक्स है, एंड द कॉस्ट ऑफ ईच बॉल वो हम अज्यूम कर लेते हैं क्या है, रुपीज वन है। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट कंडीशन, पहले कंडीशन जो है उसके अकॉर्डिंगली क्या होगा, पहले कितने बैट बाय किए, सेवन बैट्स, एक बैट की कॉस्ट कितनी है रुपीज सिक्स है, तो सेवन बैट की कॉस्ट कितनी हो गई, सेवन एक्स। ठीक है, अभी एक बॉल की कॉस्ट कितनी है वाई, तो बॉल्स कितने वाई किए हैं पहले में, सिक्स, तो सिक्स बॉल्स की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, सिक्स वाई, और इन सब का एडिशन करके आपको दिया हुआ है वो कितना है आपका 3,800 इतना कॉस्ट। ये हो गई आपकी फर्स्ट इक्वेशन। ओके, अब सेकंड, अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन लेटर है ना, क्या किया बाद में उन्होंने, कोच ने क्या किया, शी बाइज थ्री बैट्स एंड फाइव बॉल्स, तो थ्री बैट्स का कॉस्ट कितना हो गया 3x, और फाइव बॉल्स का कॉस्ट कितना हो गया 5y, और उसके लिए कितना पे किया 1,750 उन्होंने पे किया। दिस इज योर सेकेंड इक्वेशन। ठीक है, ये सिंबल है यहाँ तक। अभी आपको क्या करना है यहाँ पे, ये कॉस्ट फाइंड करनी है ईच बैट एंड ईच बॉल की। ठीक है, तो किसी भी एक इक्वेशन का यूज़ करके पहले एक वेरिएबल की वैल्यू निकालिए। चलिए अभी मैं इस क्वेश्चन में सेकंड से यूज़ करता हूँ। ठीक है, फ्रॉम सेकंड 3x इज इक्वल टू क्या लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, 1,750 माइनस क्या लिख सकता हूँ 5y। सो x की वैल्यू जो होगी वो होगी 750 माइनस 5y डिवाइड बाय क्या होगा यहाँ पे, इट विल बी व्हाट 3। ये मेरी क्या होगी थर्ड इक्वेशन। अब इसको मैं यूज़ करूँगा किसमें, यूजिंग 3 इन 1 में यूज़ करूँगा। सो यहाँ पे 7 x की जगह पे क्या आएगा आपका, 1,750 माइनस 5y अपॉन क्या होगा 3, प्लस क्या है यहाँ पे 6y इज इक्वल टू कितना है यहाँ पे 3,800। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है एकदम, बस फोकस रखिए, जो चीज़ें बताई हैं मेथड बताई हैं वो बस फॉलो करते रहिए। ठीक है, एकदम इजी हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ये यह क्या होगा अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूँ, 7 इंटू क्या होगा 1,750 डिवाइड बाई 3, वैसे यहाँ पे क्या होगा 7 इंटू क्या होगा यहाँ पे 5y डिवाइड बाई 3, और प्लस क्या होगा 6y इज इक्वल टू 3,800। मैंने यहाँ पे सेपरेट कर लिया और कुछ नहीं, मुझे पता है ये 3 से डिविजल हो जाएगा इसलिए मैंने ऐसा किया है। 3 से डिविजल होता है क्या पहले चेक कर लीजिए, 3 5 जो 15 है नहीं होता है, करना ही पड़ेगा आपको सिंप्लीफाइड। ओके चल करते हैं इसको आगे, तो 7 से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो 700 हो गया, 7 5 जो कितना हो गया 35, 3 कैरी, 7 7 जो 49, 49 और 3 52, 7 जो 7 और 5 कितना हो जाएगा 12। ओके, बाय क्या होगा यहाँ पे 3 माइनस, ये कितना हो जाएगा 35y अपॉन 3, प्लस क्या होगा यहाँ पे 6y इज इक्वल टू 3,800। अब बात करते हैं इसका सिंप्लीफिकेशन की, पहले ये टर्म उस तरफ लेके जाते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका माइनस 35y अपॉन 3, इसका एलसीएम ले लेते हैं, चलिए यहाँ पे कुछ नहीं दबाना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस कितना हो जाएगा 18y इज इक्वल टू 3,800 माइनस 12,250 डिवाइडेड बाई क्या होगा 3 होगा। कैलकुलेशन में थोड़े कर लीजिए लेकिन हो जाएगा सिंपली। ठीक है, 15 में से 8 गया कितना बचता है, 15 में से 8 गया तो कितना बचेगा आपका 7, और यहाँ पे 17y अपॉन क्या होगा 3, और ये माइनस साइन है तो ये माइनस रहेगा यहाँ पे भी, 3 से मल्टीप्लाई करते हैं 0 0 24 9 9 और 2 कितना हो गया 11 माइनस यहाँ पे 2,250 डिवाइडेड बाय क्या होगा 3। अभी देखिए यहाँ से क्या होगा, ये 0 वैसे ही 5 वैसा का वैसा, यहाँ से 12
12 में से 4 गया तो कितना बचेगा, 8, यहाँ पे 1, बाकी कुछ नहीं, यहाँ पे -850 डिवाइडेड बाई क्या आएगा, 3। ओके सो यहाँ पे कितना है, 17y अपॉन क्या है, 3। ये 3 से ये 3 कैंसिल हो जाएगा, ये 3 से ये 3 यहाँ पे कैंसिल हो गया। ओके अब बचता है आपका -17y इज इक्वल टू -850। सो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, -850 डिवाइडेड बाय व्हाट, -17, ये हो जाएगा कैंसिल। देखिए 17 के टेबल में कहाँ से आता है, तो 17 5 जो कितना होता है, देखते हैं 17 5 जो कितना हो जाता है यहाँ पे, यस तो ये हो जाएगा आपका 50। सो वाई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, 50 हो जाएगा। इसका मतलब एक बॉल की कॉस्ट कितनी है, 50 रुपीज़ है। सो यूजिंग दिस इन 3 में यूज़ करेंगे तो एक्स की वैल्यू मिलेगी, एक्स इज इक्वल टू क्या है, ये 1750 -5 × 50 डिवाइडेड बाय कितना है यहाँ पे, 3। सिंप्लीफाई करेंगे 1750 ये कितना होगा, 250 डिवाइडेड बाय, सो दिस विल बी इक्वल टू, यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगा आपका 1550 डिवाइडेड बाई 3, ये कितना हो जाएगा 15, और यहाँ पे सो एक्स इज इक्वल टू कितना आ जा रहा है आपका, इट इज सो देयरफॉर द वैल्यू ऑफ एक्स इज इक्वल टू व्हाट, 500, एंड द वैल्यू ऑफ वाई इज इक्वल टू 50। ओके सो व्हाट दिस मीन्स, हेंस कॉस्ट ऑफ ईच बैट इज रुपीज व्हाट, 500, एंड कॉस्ट ऑफ ईच बॉल इज रुपीज 50। ओके होप सो यू हैव अंडरस्टूड दिस क्वेश्चन ऑल्सो। ओके सो देयरफॉर द वैल्यू ऑफ एक्स इज इक्वल टू व्हाट, 500, एंड द वैल्यू ऑफ वाई इज इक्वल टू 50। ओके सो व्हाट दिस मीन्स, हेंस कॉस्ट ऑफ ईच बैट इज रुपीज व्हाट, 500, एंड कॉस्ट ऑफ ईच बॉल इज रुपीज 50। ओके होप सो यू हैव अंडरस्टूड दिस क्वेश्चन ऑल्सो। ओके क्वेश्चन नंबर 4, इन दिस क्वेश्चन क्या बोला हुआ है, यहाँ पे इस क्वेश्चन में एक टैक्सी जो चार्ज करती है उसका एक फिक्स्ड अमाउंट चार्ज है, एक तो क्या है, फिक्स अमाउंट है, टुगेदर विद चार्जेस फॉर अ डिस्टेंस कवर्ड, चार्जेस फॉर अ डिस्टेंस कवर्ड। अब पहली जो सिचुएशन दी है, फॉर अ डिस्टेंस ऑफ व्हाट, 10 किलोमीटर, पहला कितना, अगर 10 किलोमीटर डिस्टेंस उसको कवर करना है तो द चार्जेस पेड इज व्हाट, 105, कितना चार्ज पे किया है, 105, एंड फॉर अ जर्नी ऑफ व्हाट, 15 किलोमीटर, द चार्ज पेड इज व्हाट, 155। सो व्हाट आर द फिक्स चार्जेस एंड द चार्जेस पर किलोमीटर, यू नीड टू फाइंड आउट, और क्या फाइंड करना है, हाउ मच डज ए पर्सन हैव टू पे फॉर व्हाट ट्रैवलिंग ए डिस्टेंस ऑफ व्हाट, 25 किलोमीटर। सो हम इसको कैसे डील करेंगे, हम थोड़ा थोड़ा ब्रेकअप करते हुए चलेंगे क्वेश्चन में जैसे जैसे पूछा हुआ। सो लेट द फिक्स्ड चार्ज, जो उसका फिक्स्ड चार्ज है वो मान के चलिए कि वो है रुपीज एक्स। ओके और पर किलोमीटर जो चार्ज है, पर किलोमीटर जो चार्जेस हैं, लेट मी टेक दैट इज व्हाट, रुपीज वाई, ठीक है ये हमने मान ली। अब पहला जो केस है, अकॉर्डिंग टू दी फर्स्ट केस और फर्स्ट कंडीशन, हमें क्या बोला हुआ है, डिस्टेंस कितना है यहाँ पे, डिस्टेंस है हमारा कितना, 10 किलोमीटर। ओके तो पहले तो यहाँ पे क्या होगा, जो फिक्स्ड चार्ज होगा वो लिखेंगे, ठीक है फिक्स्ड चार्ज वो तो आएगा ही आएगा, प्लस अभी यहाँ पे क्या है, 10 किलोमीटर्स के लिए जो चार्ज होगा, 10 किलोमीटर चार्जेस, 10 किलोमीटर के लिए जो जितने चार्जेस होंगे वो, और ये सब मिला के जो होगा वो होगा रुपीज कितना, 105।
तो अभी फिक्स चार्जेस जो हैं वो ₹1 हैं, प्लस अभी 10 किलोमीटर डिस्टेंस है और पर किलोमीटर के लिए डिस्टेंस हमने क्या लिया है, पर किलोमीटर चार्जेस है वॉट ₹1, तो 10 किलोमीटर के लिए कितना हो गया, ₹10 इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 105। ये मेरी क्या हो जाएगी, फर्स्ट इक्वेशन होगी। होप सो यू हैव अंडरस्टूड। अगर ये समझ में आया तो बाकी अब कुछ भी नहीं है, सिंपल है सेकेंड के लिए। अब सेकेंड में कितना है, 15 किलोमीटर है, तो 15 किलोमीटर है तो अकॉर्डिंग टू द सेकेंड कंडीशन, लेट मी राइट दी सेकेंड का जो कंडीशन है उसमें फिक्स चार्ज हो गया x और 15 किलोमीटर डिस्टेंस है, तो 15 × y इज इक्वल टू वॉट, 155। ये हो गया आपकी इक्वेशन नंबर 2। ओके सिंपल। व्हाट यू विल डू नेक्स्ट कि आपको किसी भी एक इक्वेशन से एक वेरिएबल की निकालते हैं वैल्यू, ठीक है। फ्रॉम 2 मैं x की वैल्यू निकालता हूँ, तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या आ जाएगी, 155 माइनस 15 y। ओके ये मेरी हो गई इक्वेशन नंबर 3। आगे बढ़ते हैं इसमें। सो आगे अभी क्या होगा यहाँ पे, यूजिंग 3 इन, ये मैंने किस में यूज़, किस में से फाइंड किया, सेकंड में से ना, तो हम किस में यूज़ करेंगे, फर्स्ट में। फर्स्ट में सो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 155 माइनस ये 15 y, ये एक्स की जगह पे आ जाएगा, और प्लस क्या यहाँ पे, 10 y इज इक्वल टू कितना होगा, 105। सिंप्लीफाई कर देंगे, ये 155 एज इट इज़, ये 15 y, और प्लस क्या होगा यहाँ पे, 10 y, ओके इज इक्वल टू 105। अब इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आगे क्या होगा बोलिए, तो यहाँ पे इसका सिंप्लीफिकेशन हो जाएगा, -5 y, ओके। और ये 55 जब उस तरफ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, सो इट विल बी व्हाट, 105 -155। सिंप्लीफाइड करेंगे तो बड़ा नंबर ये है, नेगेटिव आने वाला है, सो ये कितना हो जाएगा, 0, और यहाँ पे क्या होगा, 50, और -5 y। सो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, -50 डिवाइडेड बाय व्हाट, -5, ये कैंसिल होगा और 5 से डिवाइड होगा तो कितना, 10। तो वाई की वैल्यू जो आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी आपकी, 10 आ जाएगी। ओके तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पे, 10 आ गई। सो यूजिंग वैल्यू ऑफ वाई इन थर्ड, तो थर्ड हमारी क्या है, एक्स इज इक्वल टू कितना था, 155 माइनस कितना था, 15 y ना, तो 15 × y की वैल्यू कितनी आई हमारी, 10। सो ये हो जाएगा 155 माइनस यहाँ पे क्या होगा, 150 होगा। सो यहाँ से क्या आ जाएगा आपका, 5। सो दिस इज़ द वैल्यू ऑफ व्हाट, एक्स। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ पे, 5 आ रही है। इसका मतलब क्या है यहाँ पे, व्हाट दिस इम्प्लाइज, जो आपके फिक्स चार्जेस हैं, जो आपके यहाँ पे क्या हैं, फिक्स चार्जेस हैं, वो आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पे, फिक्स चार्ज जो है वो रुपीस कितना है, 5 है, और पर किलोमीटर चार्ज जो है वो कितना है, वो हो गया वाई की वैल्यू, वाई की वैल्यू कितनी है हमारी, 10। ठीक है, सो यही आपको पूछा था, ठीक है। ये हो गया उसका फर्स्ट पार्ट। उसके बाद क्या पूछा था क्वेश्चन में, कि हाउ मच पर्सन हैव टू पे फॉर 25 किलोमीटर डिस्टेंस। ओके तो 25 किलोमीटर के लिए कैसे करेंगे, अभी इसका जो सेकेंड पार्ट है, फॉर 25 किलोमीटर, 25 किलोमीटर के लिए इक्वेशन जो होगी, फिक्स चार्ज क्या होगा, एक्स होगा, उसके बाद में 25 × क्या होगा, वाई, ये होगा आपका टोटल उसके लिए चार्ज। तो फॉर 25 किलोमीटर फिक्स चार्ज आपका कितना हो गया, 5 हो गया, 25 × यहाँ पे कितना होगा, 10। सो दिस विल बी व्हाट, 5 एज इट इज, सो ये कितना होगा, 250। सो ये हो जाएगा 255। ओके तो उसको कितना चार्ज कर पे करना पड़ेगा, तो इसका हो जाएगा, देयरफॉर ही हैव टू पे कितना, ₹255 फॉर 25 किलोमीटर। ओके होप सो यू हैव अंडरस्टूड दिस। ओके ओके नाउ लेट्स मूव फॉर द क्वेश्चन नंबर 5। इन द क्वेश्चन नंबर 5 इट इज़ रिटन, ए फ्रैक्शन बिकम्स 9/11, इट बिकम फ्रैक्शन बिकम्स व्हाट, 9/11 इफ 2 इज एडेड टू द बोथ न्यूमरेटर एज वेल एज व्हाट, डिनोमिनेटर। ओके सो
what we'll do. So let the fraction be x upon y. ठीक है, इसका मतलब यहाँ पे क्या, न्यूमरेटर क्या आपका x है और डिनोमिनेटर जो है वो क्या है, y है, अकॉर्डिंग टू द फोर्स कंडीशन. अब फोर्स कंडीशन में क्या हो रहा है देखिए ना, अकॉर्डिंग टू द फोर्स कंडीशन, अकॉर्डिंग टू फोर्स कंडीशन. नाउ इफ टू इज एडेड टू व्हाट बोथ न्यूमरेटर एंड द डिनोमिनेटर, अगर टू ऐड करते हैं न्यूमरेटर को तो न्यूमरेटर बनेगा आपका x प्लस टू, और डिनोमिनेटर में ऐड करते हैं तो डिनोमिनेटर बनेगा आपका y प्लस टू. अब वो फ्रैक्शन जो है, सो न्यूमरेटर डिवाइडेड बाय वो डिनोमिनेटर, वो फ्रैक्शन आपका जाता है 9/11. ओके, सो ये सिंपलीफाइड है, अभी इसको सिंपलीफाइड कर दीजिए, बस ये इक्वेशन बन जाएगी. सो 11 इससे मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, 11 इंटू एक्स प्लस टू इज इक्वल टू 9 इंटू वाई प्लस टू. ओके, सो ये हो जाएगा 11x प्लस 22, ये हो जाएगा 9y और ये क्या होगा आपका 18. सो ये 11x, ये 9y इस तरफ जाएगा तो क्या होगा, माइनस 9y हो जाएगा इज इक्वल टू यहाँ पे 18 एज इट इज, और ये 22 इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस 22 हो जाएगा. सो अब यहाँ से कितना बचेगा आपका, इट विल बी वॉट, माइनस 4. सो ये आता है आपका 11x माइनस 9y इज इक्वल टू वॉट, माइनस 4. ये मेरी क्या हो गई, फर्स्ट इक्वेशन हो गई. ओके, अब सेकेंड कंडीशन जो, अकॉर्डिंग टू सेकेंड कंडीशन, अकॉर्डिंग टू सेकेंड कंडीशन, अब सेकेंड कंडीशन में क्या बोला है, इफ थ्री एज एडेड टू बोथ बोथ न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, तो न्यूमरेटर ये हो जाएगा और डिनोमिनेटर में जब ऐड करेंगे तो ये, और पूरा फ्रैक्शन बिकम्स व्हाट, इट बिकम्स व्हाट, 5/6, ये लिखा है 5/6 आ जाएगा. सो अगेन सिंपल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करिए यहाँ पे, तो क्या होगा ये 6 इंटू एक्स प्लस 3 इज इक्वल टू 5 इंटू वाई प्लस 3, ये हो जाएगा 6x प्लस 6 3 जो 18, 5 इंटू वाई मतलब 5y हो गया, और 5 इंटू 3 इज व्हाट, 15. सिंप्लीफाई करेंगे इसको और, सो ये हो जाएगा 6x इधर आएगा 5 तो 5y इधर आएगा तो माइनस इज इक्वल टू 15, माइनस ये 18 इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस 6x माइनस 5y, ये 6x एज इट इज और माइनस क्या होगा 5y इज इक्वल टू क्या होगा, माइनस 3. ये आपके क्या हो गई, सेकेंड इक्वेशन आ गई. ओके, अब दोनों इक्वेशन में से किसी एक में से हम क्या करेंगे, x की वैल्यू फाइंड करेंगे. तो मैं यहाँ से x की वैल्यू फाइंड कर लेता हूँ, तो यहाँ से क्या होगा 6x इज इक्वल टू, ये 5y उधर जाएगा तो क्या होगा, प्लस में होगा. सो लेट मी राइट 5y माइनस क्या होगा 3. सो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, 5y माइनस 3 अपॉन क्या होगा 6. लेट मी राइट दिस इज माय इक्वेशन नंबर. नाउ यूजिंग 3 इन विच वन, इन फर्स्ट इक्वेशन विल गेट इट एज व्हाट, 11. x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी फ्रॉम द थर्ड इक्वेशन, इट्स व्हाट, 5y माइनस 3 डिवाइडेड बाय 6 माइनस इट इज व्हाट, 9y इज इक्वल टू व्हाट, माइनस 4. सिंप्लीफाई करते हैं, पहले 11 को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं. सो इट विल बी व्हाट, 55y माइनस 33 अपॉन 6 माइनस 9y इज इक्वल टू माइनस 4. ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो 1 है. सो टेक द एलसीएम एज व्हाट, 6, 6 और 1 का एलसीएम, राइट. तो यहाँ पे सिंप्लीफाई करके क्या होगा, 55y माइनस 33 माइनस, अभी देखिए यहाँ पे 1 था, सो 9 इंटू 6 कितना हो जाएगा, 54. तो 54y इज इक्वल टू क्या होगा, माइनस 4 हो जाएगा. ओके, नाउ फर्दर इसको सिंप्लीफाइड करते हैं. सो यहाँ पे माइनस 50, ये कितना है 55 है और यहाँ पे क्या है, माइनस 54 है. सो इसका सिंप्लीफिकेशन कितना होगा, सिर्फ y माइनस 33 और ये 6 में उधर लेके जाता हूँ तो क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा. सो दिस विल बी व्हाट, माइनस 24. तो y की वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, माइनस 24 प्लस 33. ठीक है, दिस इंप्लाइज द वैल्यू ऑफ y, y की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से, ठीक है 33 और यहाँ पे कितना है, माइनस 24 ना,
सो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 10 3 एंड 6 मीन्स ये कितना हो जाएगा, y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 9 हो जाएगी। y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 9 हो जाएगी। सो व्हाट यू डू नेक्स्ट, यू विल पुट द वैल्यू ऑफ y इन इक्वेशन नंबर 3। सो 3 बिकम्स x इज इक्वल टू, यहाँ पे था 5 y, y की जगह पे y की वैल्यू जो कि 9 आई है, -3 और डिवाइडेड बाय यहाँ पे क्या है, इट इज वॉट 6। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, दिस विल बी वॉट 45 माइनस कितना होगा यहाँ पे, 3 डिवाइडेड बाय वॉट 6, ये हो जाएगा 42 डिवाइडेड बाय 6। सो कैंसिल करेंगे तो कितना होगा, 7। सो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, 7। सो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आपको, 7 आ गई। नाउ व्हाट वी वर आस्क्ड, वी वर आस्क्ड द फ्रैक्शन। तो फ्रैक्शन जो था हमारा, द फ्रैक्शन वाज एक्स अपॉन वाई, तो सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज, सो एक्स की वैल्यू हो गई 7 और वाई की वैल्यू हो गई 9। तो दिस इज योर रिक्वायर्ड फ्रैक्शन। होप सो यू हैव अंडरस्टूड दिस क्वेश्चन। ओके ओके, नाउ लेट्स मूव फॉर द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज। सो इट सेज व्हाट 5 ईयर्स हेंस, देखिए यहाँ पे ध्यान रहे, यहाँ पे क्या है, 5 ईयर्स हेंस द एज ऑफ जेकोव विल बी 3 टाइम्स, अंडरलाइन करिए जो मेन वर्ड्स हैं, 3 टाइम्स दैट ऑफ हिज व्हाट सन, एंड 5 ईयर्स अगो मतलब 5 साल पहले, जेकोव सेज वॉज 7 टाइम्स दैट ऑफ वॉट हिज सन। तो यहाँ पे क्या है, 7 टाइम्स दैट ऑफ वॉट हिज सन। तो वॉट आर देयर प्रेजेंट एजेस, सो हाउ यू गोइंग टू डील दिस क्वेश्चन। सो फर्स्ट लेट अस अज्यूम, लेट प्रेजेंट एज, प्रेजेंट एज ऑफ जेकॉब बी एक्स ईयर्स, मान के चलिए कि पहले जेकॉब के अभी जो प्रेजेंट एज है वो क्या है, एक्स ईयर्स है। ओके, सेम विद दैट ऑफ व्हाट हिज सन, अब उसके सन की जो प्रेजेंट एज है ठीक है, उसको हम अज्यूम करते हैं दैट इज व्हाट वाई ईयर्स। ओके, जो रिलेशन दिया है वो क्या है आपका, कब का है, 5 ईयर्स हेंस एंड 5 ईयर्स अगो। तो दोनों भी रिलेशन हम क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे पहले उसकी एजेस लिख लेंगे उस ड्यूरेशन में ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे क्या आपका 5 ईयर्स हेंस, हेंस मतलब क्या होता है, बाद में, मतलब अब से 5 साल बाद। तो जेकोब की जो एज होगी, जेकोब की जो एज होगी वो 5 साल बढ़ जाएगी, तो मतलब क्या होगा, एक्स प्लस 5 ईयर्स होगा ठीक है। और उसके सन की जो एज होगी उस ड्यूरेशन में, इट विल बी वॉट, वाई प्लस 5 ठीक है। पहले कंडीशन बाद में अप्लाई करेंगे, पहले जो ईयर्स में जो एज होगी उनकी वो हम पहले फाइंड कर लेते हैं ठीक है। चलिए ये तो हो गया अभी 5 ईयर्स हेंस, अभी क्या बात करते हैं 5 ईयर्स अगो, 5 ईयर्स अगो, तो 5 ईयर्स अगो, अब 5 साल पहले, 5 साल पहले क्या होगा यहाँ पे, जो जेकोब की एज होगी वो कितनी होगी, अभी प्रेजेंट एज क्या है, एक्स है, तो 5 साल पहले मतलब क्या हो, एक्स माइनस 5 ईयर्स इतनी एज होगी। और उसके बेटे की जो एज होगी वो कितनी हो जाएगी, इट विल बी वॉट, वाई माइनस 5 ईयर्स। ओके, अब हम क्या करेंगे, कंडीशन देखेंगे। नाउ अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन में क्या बोला है कि द एज ऑफ जेकोब विल बी वॉट, 3 टाइम्स ऑफ हिज सन, मतलब यहाँ पे जो जेकोब की एज है, जेकोब एज इज 3 टाइम्स ऑफ वॉट हिज सन एज, उसकी लड़की की जितनी एज होगी उतना होगा ठीक है। तो जेकोब की एज हमारी फर्स्ट कंडीशन के अकॉर्डिंगली क्या है कि 5 साल बाद है, तो एक्स प्लस 5 इज इक्वल टू 3 टाइम्स ऑफ वाई प्लस 5। सिंप्लीफाई करेंगे इसको, यहाँ पे एक्स प्लस 5 एज इट इज, और यहाँ पे 3 इंटू वाई मतलब 3 वाई हो गया, और 3 इंटू 5 कितना हो गया यहाँ पे, 15 हो गया ठीक है। मैं यहीं से सिंप्लीफाइड कर लेता हूँ, नो नीड टू गो फॉर वॉट मोर नंबर ऑफ इक्वेशंस। यहाँ से एक्स की वैल्यू जो होगी वो क्या हो जाएगी, 3 वाई प्लस 15 माइनस क्या होगा, 5। ओके, सो ये हो गई आपकी 3 वाई प्लस कितना होगा यहाँ पे, 10। सो ये एक्स की वैल्यू होगी, मैं इसको अज्यूम करता हूँ दिस इज माई इक्वेशन नंबर 1 ठीक
ओके, होप सो यू हैव अंडरस्टूड टिल देयर. ओके, नाउ मूविंग फॉर दी नेक्स्ट कंडीशन. अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन, सेकंड कंडीशन में क्या बोला है, जेकोब जो है, जेकोब विल बी और वॉज कितना था, इट्स अ 7 टाइम्स ऑफ वॉट सन्स एज. ठीक है, उसके जो बच्चे की एज थी उसके 7 टाइम्स था. तो अभी यहाँ पे जेकोब की एज क्या होगी, इट इज़ वॉट बिफोर 5 ईयर्स. तो यहाँ पे एक्स माइनस फाइव इज इक्वल टू 7 इंटू, यहाँ पे क्या होगा आपका वाई माइनस फाइव. होप सो यू अंडरस्टैंडिंग. ठीक है, सो दिस इज एक्स माइनस फाइव इज इक्वल टू 7 वाई. यहाँ पे 7 फाइव से कितना होगा, 35. ओके, सो फाइनली आई मे राइट दिस एज वॉट, एक्स इज इक्वल टू 7 वाई माइनस 35 प्लस 5. यहाँ पे माइनस 5 है, इधर जाके क्या होगा, प्लस 5 होगा. सो दिस विल बी इक्वल टू 7 वाई माइनस 30. ये हमारी किसकी वैल्यू आ रही है, एक्स की वैल्यू आ रही है. नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डू, जो हमने पहले जो इक्वेशन से एक्स की वैल्यू निकाली है, वो हम इसमें क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूट करेंगे. तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू अब क्या आ जाएगी, जो एक्स की वैल्यू है वहाँ पे क्या, हमने यूजिंग वैल्यू ऑफ एक्स फ्रॉम फर्स्ट इन टू. ओके, ये सेकंड इक्वेशन में. तो एक्स की वैल्यू वहाँ पे कितनी थी आपकी, इट वॉज 3 वाई, ओके, प्लस 10 इज इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पे, 7 वाई माइनस क्या होगा यहाँ पे, 30. अब एक इन सेम टर्म्स कर लीजिए, यहाँ पे ये 10 को मैं इधर ही रहने देता हूँ एज इट इज, ये -30 इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, +30 हो जाएगा. ओके, यहाँ पे होगा 7 वाई माइनस 3 वाई, यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये 40 इज इक्वल टू, ये कितना होगा आपका, 4 वाई. सो वाई की वैल्यू यहाँ से क्या हो जाएगी, इट विल बी वॉट, 40/4. तो कैंसिल करेंगे तो कितना आएगा, 10. सो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 10. अब ये वाई की वैल्यू आ गई. ओके, नाउ विल फाइंड द वैल्यू ऑफ वॉट, एक्स. ओके, सो यूजिंग वाई इज इक्वल टू 10 इन फर्स्ट इक्वेशन. तो फर्स्ट इक्वेशन में क्या था, एक्स इज इक्वल टू 3 वाई प्लस कितना था यहाँ पे, 10. सो दिस विल बी वॉट, 3 इंटू 10 प्लस क्या होगा यहाँ पे, 10. तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, दिस इज वॉट 30 और ये कितना होगा, 10. तो यहाँ पे कितना हो गया, ये 40 होगा. ठीक है, सो हमें दोनों वैल्यूज मिल गई, हमें एक्स भी मिल गया और वाई भी मिल गया. अभी हमें जो पूछा था वर्ड प्रॉब्लम है, इसलिए हम वैसे ही लिखेंगे. ओके, हेंस ठीक है, जेकोब्स एंड हिज सन प्रेजेंट एज आर कितना होगा, 40 ईयर्स एंड वॉट 10 ईयर्स रेस्पेक्टिवली. ओके, बस इतना सा था, सिंपल क्वेश्चन. सो विद दिस वी आर एंडिंग विथ वॉट दी एक्सरसाइज. ओके, ये पूरी एक्सरसाइज यहाँ पे खत्म होती है. बाकी कोई भी अगर डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और मैं आपको जैसे आप चाहते हैं वैसे आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करूँगा. ठीक है, होप सो यू हैव अंडरस्टूड एवरीथिंग. प्लीज़ लाइक माय चैनल, शेयर अमंग योर फ्रेंड्स एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. थैंक यू वेरी मच.